बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज शीतर थरुची सारा ओडिशा बढ़ुची शीत 15 डिग्री तले 8 सहर सेपटे भारत में भूमिकंप सुनामी अलर्ट तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज राज्य को विलंबर शीत आसी धीरे धीरे बढ़िबार लगी गत 24 घंटे राज्य में 8 सहर तापमात्रा 15 डिग्री तले रही दारिंगबाड़ी में सर्वनिम्न तापमात्रा 11 डिग्री छुईता बेले झारसुगुड़ा 11.7 डिग्री फुलबाणी में 12 डिग्री राउरकेला में 13.2 डिग्री भद्रक में 14 डिग्री एवं कोरापुट केन्दुझरगढ़ और अनुगुल में 14.6 डिग्री रेकर्ड कर आगामी 24 घंटा भुवनेश्वर और यार आखपाख अंचल में आकाश मेघुआ रहा नहीं आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर राजधानी में सर्वाधिक तापमात्रा 32 डिग्री और सर्वनिम्न 17 डिग्री रही आकलन करपक्षे उत्तर अभ्यंतरण ओडिशार जिलागुड़िकर किछि स्थान में सर्वनिम्न तापमात्रा प्राय 4 डिग्री ह्रास पाई सेपरि अभ्यंतरण ओडिशा एवं उत्तर उपकूल ओडिशार जिलागुड़िकर किछि स्थान में प्राय 2 ରୁ 3 डिग्री तापमात्रा ह्रास पाई अपरपक्षे आगामी 2 ରୁ 3 दिन मध्य साधारण तापमात्रा आहरी 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस कमिबार संभावना रही तेज 15 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न जिले में पाग शुक्ला रही विभाग पक्षर सूचना दी जाए सेपटे 14 तारिख में पुणी एक लघुचाप और 19 तारिख में आउ एक लघुचाप तेज आसूची डबल लघुचाप राज्य में पुणी फेरीपे वर्षा सेपटे भय बढ़ाऊँ भूकंप आणव कि भयंकर सुनामी बढ़ुची भय तेज आंडामान द्वीपपुंज निकट में समुद्र में एक शक्तिशाली भूमिकंप अनुभूत होती रिक्टर स्केल में भूमिकंपर तीव्रता 5.4 रही भूमिकंपर केन्द्र स्थल 90 किलोमीटर गभीरता रही 12:06 यह भूमिकंप अनुभूत होता बर्तमान भूमिकंप जोगु होता क्षयक्षति विषय कौन सूचना उपलब्ध ना भूमिकंप कहीं हुए बर्तमान समय देश और विश्वर अनेक अंचल में भूमिकंप वृद्धि पाई आम पृथ्वी में 7टी टेक्टोनिक प्लेट अच्छे यही प्लेट गुड़िक निरंतर निजर निजर स्थान में घूरुंटे तथापि केतबेले एगुड़िक धक्का खाए कि घर्षण अनुभूत करे यही कारण पृथ्वी में भूमिकंप हुए साधारण लोक मैंने यही प्रभाव सबुठारु अधिक क्षतिग्रस्त होती भूमिकंप जोगु घरगुड़िक भूषुड़ी पड़ता है हजार हजार लोक भग्नावेश तले चिपी होई मृत्युवरण करते भारत में भूमिकंप क्षेत्रगुड़िक कौन भूतत्वविदों अनुसार भारतर मोट भूमिर प्राय 59% भूमिकंप प्रवण बोली विवेचना कराए वैज्ञानिक माने भारतर भूमिकंप क्षेत्र को 4 भाग में विभक्त करते तेज जोन 2 जोन 3 जोन 4 और जोन 5 रे रही अंचल गुड़िक सबुठारु दुर्बल बोली विवेचना कराए जितेबाला जोन 2 को सबुठारु कम दुर्बल बोली विवेचना कराए आम देशर राजधानी दिल्ली जोन 4 रे पड़ी थाए एठारे 7 ରୁ अधिक तीव्रतर भूमिकंप हो पारे जहाँ बड़ क्षयक्षति घटाई पारे हिमालय अंचल एवं भारतर किछि अन्य फल्ट रेखा जेपरिक कच्छ उत्तर पूर्व भारत भूमिकंपर उच्च विपदर अच्छी कारण भारतीय प्लेट यूरेशियन प्लेट सहित धक्का खाए रिक्टर स्केल रे भूमिकंपर तीव्रता 4 ରୁ 4.9 तीव्रतार भूमिकंप घर जिनिसपत्र से स्थान खसी पड़ पारे 5 ରୁ 5.9 तीव्रतार भूमिकंप एपरिक भारी जिनिसपत्र और आसबाबपत्र स्थानांतरित हो पारे 6 ରୁ 6.9 तीव्रतार भूमिकंप कोठार मूल फाटिपे 7 ରୁ 7.9 तीव्रतार भूमिकंप कोठागुड़िक भूषुड़ी पड़ पारे 8 ରୁ 8.9 तीव्रतार भूमिकंप सुनामीर आशंका थाए और अधिक ध्वंस घटाए 6 किंबा ताठारु अधिक भूमिकंप सबुठारु गुरुत्वपूर्ण ध्वंस घटी थाए।